हेलो दोस्तों, हमारे पास ये इन्वर्टर कार्ड है जो कि एलसीडी मॉनिटर या लैपटॉप में लग के आता था। जो पुराना लैपटॉप होता था एलसीडी जिसके अंदर स्क्रीन लगा रहता था, उसमें लगने के लिए होता था ये। इसका काम होता है बैक लाइट को ऑन करने के लिए। जैसे पुराना मॉनिटर में क्या होता था कि पहले ट्यूब लग के आता था, इसको ट्यूब को ऑन कराने के लिए एक तरह से ये जैसे मरकरी के लिए चौक होता है, उसी तरह से ये ट्यूब को ऑन कराने के लिए कार्ड होता है जो कि हाई वोल्टेज जनरेट करता है। और यहाँ पे देख सकते हो इसका पिन वोल्टेज कुछ भी नहीं लिखा है कनेक्शन के लिए। तो कौन सा इसका सप्लाई है क्या है इसके लिए मैं बताता हूँ। तो यहाँ से पहला नंबर आपको भी इन 12 वोल्ट से लेकर 19 वोल्ट तक आप दे सकते हो। ये दूसरा नंबर पे 3 वोल्ट इनेबल जो कि बैक लाइट इनेबल के नाम से रहता है लिखा हुआ बहुत सारा कार्ड में। और ये तीसरा होता है एडजस्ट के लिए, चौथा होता है ग्राउंड। तो इसमें 3 ही पिन का भी आप कनेक्शन करोगे जैसे इस तरह से मैंने किया है 1 2 3। इसको छोड़ देंगे तब भी आपका स्क्रीन पे लाइट आ जाएगा अच्छे से।